ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਅਤੇ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਡਾਕਟਰ ਹਰਮੇਸ਼ ਪੂਰੀ ਹੋਰਾ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਮੌਕੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਰਾਜਨੀਤਿਕ, ਧਾਰਮਿਕ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਹ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਸਮਾਗਮ ਰਾਹੋਂ ਰੋਡ, ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਸ਼ਪ ਕਰਮਾ ਮੰਦਿਰ ਵਿਖੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਸਰਗਰਮੀਆਂ YouTube ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਪੱਤਰਕਾਰ ਪਰਦੇਸੀ ਦੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਦੁਆਰਾ ਹਮਾਰਾ और संग करवाया हमारा पापी का भी उद्धार करना चाहिए मगर क्या हुआ और उस समय बड़ा संकार किया गया और कहने लगे कि हे को वो बेटा इतना धन भी होगा जो आपके आवागमन के चक्र से छुड़ाने वाला हो जब व्यक्ति महान से जान गए आजाम पार्टी और समय उनके दूर जब वहां पहुंचे कर्नल महाराष्ट्र की सिमरन कर रहे थे आदरणीय पंडित जी अम्बादा जी पुत्र लेट श्री रामपीठ जी बहुत ही हमारे इलाके के प्रसिद्ध रामपीठ जी पंडित जी और उसके बाद अम्बादा जी और उनके साथ उनके बेटे कार्तिक कौशल वो भी मंच पर विराजमान है तो आपने जन्म मृत्यु का जो प्राण का पाठ यहां सुन रहे थे कि कलम कैसा करना चाहिए उत्तर कैसा होना चाहिए और रिश्ते कैसे होने चाहिए ये सब चीजें इस गरुड़ प्राण में हम सीखते हैं और इंसान आता है इस दुनिया में कलम करता है रिश्ते भी बनाता है लेकिन उस परम पिता परमात्मा जिसने उसको इस दुनिया में भेजा है उसको ही पूछ जाता है हम सब इंसानियत के नाते रिश्तेदारों के नाते यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं आज सभी श्रद्धांजलि समारोह में जो कि हमारे आदरणीय स्वर्गीय श्री जी जो एक बहुत ही दिव्या आत्मा थी हम कह सकते हैं कि सरम तो नहीं लेकिन काफ़ी गुणों के माह थे उन्होंने अपनी जो आजू है अस्सी के पार 1945 फोर्टी फाइव में इनका जन्म हुआ था और विलेज सरोआ के पास इनका जन्म था और नियर मजारी मजारी गांव के पास वहाँ इनका जन्म हुआ था और दो नवंबर 2025 रविवार को ये इस देखो को त्याग कर चले लेकिन इन्होंने देखो को त्याग है इनकी आत्मा अभी भी हमारे सभी संस्थाओं में चाहे धार्मिक है व्यापारिक है है और हमारे रिश्ते नातों की दोस्ती की मसाले भी है वो सब विराजमान है तो इनके पिताजी श्रीदजुर जी पुरी उनके पुत्र श्री हरमेश पुरी जी जो कि अपनी इस संसारिक यात्रा को पूरी करके आज हम उनको सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए इकट्ठे हुए हैं और पाँच साल पहले इनकी धर्मपत्नी श्रीमती पवन पुरी जी वो भी अपनी देह को त्याग कर चले गए थे लेकिन वो उनके परिवारिक सोनी फैमिली जो कि समुद्रा से थी आजकल हरियाणा में रहते हैं तो काफ़ी पारिवारिक संबंध पूरी फैमिली सोनी फैमिली और इनके जो बच्चे हैं पुरी साहब के संजीव पुरी पिंकू जी संदीप पुरी ओवी जी और नवीन पुरी टोकी जी पूरी मेडिकल नाम से आप सब को ज्ञात है कि बहुत ही हमारा जो कि मेडिसिन का प्रोफेशन है उसमें भी इन्होंने काफ़ी प्रसिद्धि हासिल की है और इसके साथ साथ राजनीतिक समाजिक और धार्मिक संस्थाओं में भी इन्होंने काफी योगदान डाला है और शिक्षित नेत्र मतलब दे जल्द तो आया तो मैं जान देखा उन्होंने बेटे ने पूछा कि डॉक्टर साहब पिछले कहते कि बिमार दाखिल कर चारे फैक्टर की छुट्टी लगे जाए पर यह नहीं पता विदेश तो आना कोई मिलाप नहीं होना क्यों जसभा इंसाफ सामने कि बच्चों के बच्चा बन बुजुर्गों के बजुर्ग बहन और जिन्हें साढ़े इस नवशहर दार्मिक संस्थाव ने उन्होंने ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਾਰਜ ਵਿਸ਼ਾਰਕ ਮੰਡਲੀ ਦੇ ਰੱਖ ਹੈ ਧਾਰਮਿਕ ਉਪਕਮਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਲੋਕ ਦੀ ਕਰੀ ਪਰਮ ਪ੍ਰਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਗਾਹ ਇਹ ਦਾਸ ਤੇ ਦੀ ਕਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਖੇ ਉਹਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੋਲੇ ਜਾ ਕੇ ਸਨਵਾਦ ਕਰੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕਿਤੇ ਭਾਣ ਮੰਗਣ ਦਾ ਬਲਵਤ ਹੈ गुरु प्रांत पावन चौथी सात कल आए याद कर सकते थे थे। मेरे भी हरमेष पुरी जी सन देखते हैं मैं उन्होंने सिर्फ पिछले तीस साल की सैवनटी 1975 को 1975 जानवीन जन मेरी सरदार दिलबाग सिंह जी बड़ा और भी जितने सीनियर थे बैठे हम जितने पोस्टर जी बहुत सारी मुझे पटवन के सज्जन जो भी जिन्हें दिया सांझा सरदार जी बात सिंह जी ना बहुत पुरानिया सी और असीम प्यार से पर पूरी तो साहब के बारे में सिर्फ दो लफ्जा से बात करूँगी अच्छा कि वो से मैन ऑफ इंटेलिजेंस विटी फॉर सर्विस एंड ही really हैड नॉलेज हेलो जिन का नाम विद्यादीप देवी है नमस्ते हमारे कोषाध्यक्ष परोका तथा कणक लाजू बहुत सारे पुलिस काम होता है मेरे नाम कल्लू भी काम करता है पापा नीना और नन बिजलींदा पापा नीना आई बि सिमेटली गेटिंग लेस विद दिस पर्सनालिटी और श्री बाके बिहारी गौरव खल्ला नमाशहर किताबोपन एसोसिएशन किताबो गौरव एसोसिएशन नमाशहर और उपकार कोऑर्डिनेशन सोसाइटी नमाशहर हमारे यशपाल सिंह जी गिंदा जी की तरफ से और रोड सेफ्टी अवेयरनेस सोसाइटी की तरफ से तो कैसा समय दिखा डाला कैसे कैसे दुष्कुमों को खाक में मिला डाला जात लाख सिकंदर के जो हौसले आदि थे जब दिया इस दुनिया से तो बात खा तो हमने कुछ नहीं लेके जाना सिर्फ हमारी अच्छाई वो जो है हम उसके तरफ करते हैं वही साथ जाएगा तो जो खुदा के बंदे होते हैं बहुत अजीब होते हैं आते हैं इस दुनिया में रहते हैं इस दुनिया में और दूसरों के नसीब होते हैं ये उनकी कुदारी समझो या खुदा की रहमत समझो जो भी कोई उससे मिलते हैं तो उसके नसीब होते हैं ऐसे तो... ही हमारे हम तो पांच ही प्रवचन धारा गुरु ग्रंथ की आवृत्ति कहते हैं पूज्य पंडित जी और इस बैठे हुए बहुत सारे प्रकार भैन भरा सहबान अब अहत सारे बैठे होते हैं जी पिछले दिन जोड़ा दे रहे हैं अच सारे, सारे तो राजनीतिक लोग समाजिक लोग धार्मिक लोग उन्होंने श्रद्धा से कोई भेंट करेंगे और उन्हों से बारे दस पर मैनू याद है उस अपने बड़े भीर की क्योंकि इन्हों सिर आशा दीदी रीता मेरी क्लास लो आशा दीदी मेरे तो सीनियर से सी, रीता मेरे नाल पढ़ती सी ते बहुत बार इन्हों के आशीर्वाद का मौका मिले बड़े प्यार हर गल समझाने और हमेशा यही कहना अगर किसी किस्म की कोई मुश्किल आए तो मैं और प्यार के छोटी चीज जब भी देनी कि पढ़ाई वाले दे देना और आले दुआले ध्यान देना ये इस फील्ड का आशीर्वाद पॉलिटिकल पार्टी चाहे बहुत राइट कट्ठा काम किया हर इलेक्शन किसी तरह का भी चाहे वह शहर का हों विधानसभा का

ना तन पुछी ना मदा पाया ऊट आयो छूट माटी देख नानक मिथन महासा है सब ना मरना आया सब ना जाए पुछो स्याण आगे बहन के ना जिन मेरा पैस बिस्तरे पति देना देना क्या जाना क्या मरेंगे ਕਸਾ ਮੰਨਾ ਹੋਏ ਜੇ ਕਰ ਸਹਿ ਮਨੋਨਾ ਮਿਸਰੀ ਤਾਂ ਸਹਿਤਾ ਮੰਨਣਾ ਹੋਏ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਯਾਤਰਾ ਆ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਯਾਤਰਾ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਯਾਤਰਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬੁੜੇ ਸੁਭੜ ਸਿਆਣੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਸਲੀ ਬਾਦ ਕਰਦਾ ਕਰੂ इस करके जी तो सा मित्रता आखिर तक भुख गई आ वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी अजी दुख दूस शखियत याद करना है नई श्रद्धांजलि देना है वो शख्सियत ऐसी గల్ే సే జీ ము జన జన గు కదే చాగే చెప్పి బాడీ స్టేట్ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਪਰੇਰ ਕਰਦੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਾਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹਸਲਾ ਬਣਾਈ ਜੇ ਸੋਚੀਂ ਸਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋ 파ਰਟੀ ਕਰਦੇ ਖੇਲ ਵੀ ਗਏ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ 파ਰਟੀ ਨੇ ਮਾਨੂੰ ਬੜਾ ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਇੰਦਲੀ ਉਹ 파ਰਟੀ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ समाज तो संतों का बड़ा ही एक मार्गदर्शन होता है आग लगी आकाश में जर्जर गिरेगा अगर संत ना होते इस दुनिया में तो जल मरता से तो संतों का मार्गदर्शन और संतों के दर्शन से ही हमारे काफी जो पाप है वो धुल जाते हैं और हमें पुण्य प्राप्त होता है और इसी तरह हमारे बीच भारतीय यागिव जी भी पहुंचे हैं शिवसेना के नेशनल प्रेजिडेंट और जिनसे यहाँ पर अगर दो मिनट श्रद्धांजलि नहीं भी दे हुई उनसे भी परिवार की तरफ से माफ़ी चाहिए हमारे बीच सुखदीर सिंह सुखाद जी भी, भी पहुंचे हैं लेकिन समय की सीमा को देखते हुए हम उनसे माफ़ी मांगना चाहते हैं बहुत बुला रहे हैं हमारे पास गुलचंद सिंह अरोड़ा जी हैं हमारे पास और शंकर दुग्गल जी हैं अश्विनी दीदी हैं उनके सारे अजीज हैं ये नहीं है कि उनके कोई चीज नहीं है वो सबके करीब हैं आप सबके करीब हैं और सच्ची श्रद्धांजलि आप जो यहाँ पहुँच दे रहे हैं यही सच्ची श्रद्धांजलि है डॉक्टर हमीद मोदी जी ने श्रद्धा से फल भेंट करने लिए बहुत ही मान शखीत पहुंची विशेष तौर पर डॉक्टर बलजीत सिंह चीमा सबका कैबिनेट मंत्री सरदार जरैल सिंह साहब गुरबंख सिंह जी खालसा मैंबर एस जी पी सी सरदार महेंद्र सिंह जी हुशैनपुरी साहब शिकार जी दुग्गल जी श्री ललित मोहन पाठक जी मैडम खानी जी गुर कौर बबली जी बहुत सारिया मान शिखीत अच परिवार गुरु संघ करने पहुंची सांडित अंबादास जी सूँ समझा रहे कि जो भी मनुख संसार से आया उसने एक दिन जाना पर उन्हें किता अच्छा चर्चा विस्तार के नाम कर रहे कि नवाशहर के अंदर ਡਾਟਰ ਹਰਨੇਸ਼ਪੁਰੇ ਜੀ ਚਾਹੇ ਕੋ ਸਮਾਜਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਧਾਰਮਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਗੇ ਹੋਗੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੰਗਠਨ ਕੀਤਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ बहुत ही अगे बढ़ सेवा की थी मेरे बहुत ही सत्कारियोग सभा शामिल नवा शहर एम एल ए डॉक्टर मछेपाल जी सबका एम एल ए सत्कारयोग भैन जी गुर पाल जी मेरे सत्कारयोगे भाई जी गुरेंद्र फाली जी एच जी पीसी के साथ सत्कारय मैंबर जय धरमिंद्र सिंह सैनपुर जी सरदार सिंह खालसा जी बड़े भाई सरदार जनरल सिंह साहब सरदार सुदीप सिंह सारे अज्ज के समागम के हाजिर सत्कार शख्सियत भैंडों भाओ बजुर्गों फतेह प्रवान करो वाहू जी का खालसा वाहू जी की फतेह आज बहुत ही दुखदाई समय, समय। जो अभी अपने बहुत ही सत्कारियों मेरे व्डे भाग श्रोमणी अकाली दल के साजे सीनियर आगू आत्मा की शांति वास्ते करने वास्ते बेल को पहला बहुत ने पुरी साहब के बारे से उन्होंने शख्त साहब श्रोमणी अकाली दल बड़ी पुरानी पार्टी पर मैं कह सकता कि हिंदू परिवार साथी सा फलाने टसाली आगू सी श्री हरनेशपुरी अज की गल नहीं है मैं तो पार्टी बहुत बाद पार्टी के तो पचहत्तर एक सरदार प्रकाश सिंह बादल साहब के दीट से टीम के गेटे साथी सन जैनल रणजीत सिंह पहाड़ साहब के लंबा समय लोग पढ़ाई वास्ते देना कट बना इस करके मैं अपना मत भागा जो दो हजार नौ पार्लीमेंट इतने आया मान प्यार अखर करना बहुत औखा और बहुत पड़ी शख्सियत है ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਾਨੀ ਅੱਜ ਜੀ ਬੈਠੇ ਜਿਹਨਾਂ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਉਧਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਸ ਭੱਗੜ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਅੰਤਿਮ ਕਾਰਜ ਨੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਇਆ ਜਿਨੇ ਨਵਾਸ਼ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਈ ਪੂਰੀ ਸਾਹ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਨਸਾਨ ਸੀ ਚਾਹੇ ਡੀਡਾ ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਰੀ ਚੜਚੜੇਰੀ ਸੀ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਸੀ ਉਹੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਪੂਰੀ ਸਾਹਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਉਸੂਲਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਡੱਟ ਕੇ ਨਮਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਮਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਘਟਾ ਆ ਇਕੱਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨਮਾਸ਼ਾਰ ਤੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਘਾਟਾ ਕੱਲ ਹੋ ਜਾਣੀ ਪੁਲੀਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਔਰ ਕਹਿਣਾ ਚਲੋ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਔਰ ਕੰਮ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਜਿੱਥੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਘਾਟਾ ਪਿਆ ਉੱਥੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਵੀ ਘਾਟਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅੱਜ ਪੁਲੀਸ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿੰਨੇ ਕਦਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਓ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਦਮ ਸਾਡੀ ਸਿਰਮੱਥੇ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਮਨਨੇ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਧੂਰੇ ਕੰਮ ਰਹਿ ਗਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦੇ। ਇਸ ਸੱਜਣਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਭਗ세 ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਦਾ ਸਨਦ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸਰਗਰਮੀਆਂ, ਕੱਲ ਫੇਰ ਨਮੀਆਂ ਤੇ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਵਾਸਤੇ ਪਤਰੀ ਸਿੰਘ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਧੰਨਵਾਦ।